यदि आपको सूखी खांसी होती है तो 1 चम्मच घी गरम करके उसमें 1 कप दूध डालें और इस मिक्सचर को गरम गरम पिएं रात को सोने से पहले। ताज़ा अदरक लेके थोड़ा सा काला नमक लगा के मुंह में रखने से भी सूखी खांसी में आराम मिलता है और आपका बलगम पतला होकर बाहर निकल जाता है।